ये देखिए, जो मैंने अभी 1 हफ्ते पहले गुलदाउदी लगाई थी, उसकी ग्रोथ कितनी अच्छी खासी हो गई है और ये काफ़ी बड़ी भी हो गई हैं। अब लगाने के बाद गुलदाउदी का सबसे मेन काम वो ज़रूरी है करने के लिए। अगर वो हम काम नहीं करेंगे ना, तो हमारी गुलदाउदी की अच्छी खासी ग्रोथ नहीं होगी और हमें बहुत सारे फूल नहीं मिल पाएंगे और बड़े बड़े फूल नहीं मिल पाएंगे। तो उसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ एक चीज़ है कि आप अपने सभी गुलदाउदी के पौधों की ऐसे टिप से ही उनकी प्रूनिंग कर दीजिए। इतना इतना पोर्शन आप तोड़ दीजिए। इसका बाद क्या होगा कि जितनी भी पत्तियां हैं ना, इन सभी के पास से खूब सारी ब्रांचेस निकलेंगी और उन ब्रांचेस के फिर उनकी प्रूनिंग करनी पड़ती है, तो उसमें भी और ब्रांचेस निकलेंगी। इस तरह से हमारा पौधा बहुत घना हो जाएगा और खूब सारे फूल देगा।